Welcome to our new video. साथ ही सामने बैठी ने बेबी शनाया खन्ना हूँ. Her age is 2.5 years old. ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕੰਪਲੇਂਟ ਸੀ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਮ ਆਈ ਸੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੰਪਲੇਂਟ ਸੀਗੀ ਕਿ ਇਹਦੀ ਲੰਬੋ ਪੈਲਵਿਕ ਰਿਦਮ इज डिस्टर्ब ड्यू टू विच हर मदर सीज एंड फील्स कि ये जब भी चलती है थोड़ा सा लिम्प एंटाल्जिक गेट आता है और लेग को हल्का सा सर्कमडक्शन में जाती है गेट पे. मैं मेडिकली बता रहा हूँ फॉर आवर मेडिकल पीपल. On the other side, if I check the LLD, that means with the inchy tape, there was some kind of a discrepancy. हमने कुछ विजिट्स करी हैं कायरोप्रैक्टिक टेक्निक्स के साथ. ऑलमोस्ट विद 9-10 विजिट्स रिस्पॉन्स आ जाइए. इनसे पेरेंट्स से पूछते हैं किस तरीके से आई थी आपके हिसाब से और अभी कैसे फील कर रही है. डॉक्टर साहब इसको मैंने ना 2-3 जगह पे दिखाया था और मुझे ना इसकी लाइफ बड़ी छोटी लगती थी. मैंने ना जब यहाँ पे आई हूँ आपने इसको मुझे बिना मेरी कहने से पहले आपने मुझे बताया कि इसकी लाइफ बड़ी छोटी है, तो मुझे विश्वास हो गया. फिर मैंने इनसे कहा कि नहीं ट्रीटमेंट आपसे ही करवाऊँगी और इसको बहुत जल्दी आप 10 डेज में नहीं मुझे 5 डेज में इसकी लाइफ में इम्प्रूवमेंट दिख रहा था. वेरी नाइस, वेरी नाइस. और अभी और ये क्या कंप्लेन करती थी जैसे आप चलने में और होल्डिंग कैपेसिटी में? पहले ये चलती थी ना थोड़ी सी इसके लेग्स कांपती थी, गिर जाती थी. अब इसमें बहुत इम्प्रूवमेंट है. अब तो ऐसी कोई बात इसमें दिखती नहीं है. Very अब तो ये nice. भागती भी है, कोई इसमें ऐसी कोई दिक्कत वेरी नहीं है. नाइस. ये मुझसे भागती है, अभी मुझसे थोड़ा सा अब डर इसी रही है डॉक्टर साहब से एक्चुअली. भागती है. ओके, नो प्रॉब्लम. आप क्या कहना चाहेंगे ट्रीटमेंट के बारे में? ਕੋਈ ਦਵਾਈ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਬਸ ਆਪਣੇ ਉਹ ਹੱਥਾਂ ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ਾਂ ਕਰਾ ਕਰੂ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਸੈੱਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ. ਬਸ ਇੱਕ ਸ਼ੀਸ਼ੀ ਦਿੱਤੀ ਜਿਹੜੀ That is for the supplementation. ਹਾਂ, ਬਸ 10-15 ਵਾਰ ਚ ਪੀਣ ਵਾਸਤੇ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕਾਫੀ ਇਹਦਾ ਇੰਪਰੂਵ ਹੋ ਗਿਆ. ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੋੜੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਕਰਦੀ ਸੀ ਉਹ ਠੀਕ, ਉਹਦੀ ਸ਼ੇਪ ਠੀਕ ਹੋ ਗਈ. ਵੈਰੀ ਨਾਈਸ. ਸਾਡਾ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਇਹੀ ਮਕਸਦ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਟਸ ਨਾਟ ਅਬਾਊਟ ਕੁਝ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਵਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕੁਝ ਬੰਦੇ ਪੁਰਾਣੀ ਸੋਚ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ 2.5 ਸਾਲ ਦਾ ਬੱਚਾ ਇਹਦੀ ਕੀ ਫਿਜ਼ੀਓਥੈਰੇਪੀ ਕਰਵਾਉਣੀ ਹੈ, ਸਮਥਿੰਗ ਲਾਈਕ ਦੈਟ. ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਯੂ ਕੈਨ ਬਿਲੀਵ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸ਼ਾਇਦ ਨਿਊਬੋਰਨ ਬੇਬੀਜ਼ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਹੈ ਅਲਾਈਨਮੈਂਟ ਲਈ. ਸਾਡੇ ਕੋਲ 1 ਮੰਥ ਦਾ ਬੇਬੀ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈ. ਸ਼ੀ ਇਜ਼ 2.5 years old girl. तो ऐसा दी कोई सोच नहीं है. कम टू अस और कम टू एनी स्पाइन स्पेशलिस्ट और एनी अदर स्पेशलिस्ट रिलेटेड टू द प्रॉब्लम्स. उनसे बात करो. अपने आप ऐसे मत सोचो या किसी के ऐसे मत सुनो कि क्या करना चाहिए क्या नहीं. देसी जुगाड़ करने से पहले एक बार कंसल्टेशन ज़रूर कीजिए, बात कीजिए, समझ में आए तो गो फॉर द ट्रीटमेंट पार्ट. जैसे ही डायग्नोज हो जाता है इलाज का उसी वक्त शुरू हो जाता है और तभी फ़र्क पड़ने लग जाता है. जैसे कि शनाया को, जैसे कि और अदर पेशेंट्स को जैसे हमने वीडियोस बनाए उनको मिला. हम यही कहना चाहते हैं कि बी अवेयर, ठीक है, और अपने आप पे भरोसा रखो. हर एक चीज़ को डरने की ज़रूरत नहीं है. फाइट विद द प्रॉब्लम एंड यू विल गेट द ट्रीटमेंट डन. स्टे ट्यून्ड विद अस, कीप लविंग. थैंक यू.